या आपको भी 3ds मैक्स और आर्किटेक्चर के लिए पीसी बिल्ड करना है तो वेलकम टू ट्रेनिंग कंप्यूटर स्टोर। आज हमने 2,25,000 की सिस्टम बिल्ड की हुई है। स्पेसिफिकेशन की बात करो तो अल्ट्रानाइट 285 के प्रोसेसर यूज किए हुए, मदरबोर्ड जो कि गीगाबाइट का Z890 Eagle Wi-Fi 7 मदरबोर्ड यूज किए हुए, 32 GB की रैम जो कि G-Skill की तरफ से रहने वाली है, 1 TB की NVMe जो कि हमने सैमसंग की यूज की जो कि Zen 5 के साथ रहने वाले, ग्राफिक कार्ड भी हमने 5070 जो कि गीगाबाइट के यूज किया जो कि 3 फैन के साथ है, और हमने लिक्विड फैन डिपकूल का LE360 यूज किया और साथ में हमने डिपकूल का 850 वाट का SMPS यूज किया और एकदम हमने प्यारी सी कैबिनेट यूज की जो कि ZX7 रहने वाली जो कि सर्कल की तरफ से है। अगर आपको किसी भी टाइप की सिस्टम बिल्ड करनी चाहिए हमारा कॉन्टेक्ट कर सकते हो। हमारी ऑफिस सूरत और अहमदाबाद दोनों जगह पे अवेलेबल है।